गाइस दुनिया में मौजूद ये 3 गैजेट जो आपको एक बार जरूर देखने चाहिए। नंबर 1 फ्यूल इमरजेंसी चार्जर। गाइस फ्यूल के डब्बे जैसा दिखने वाला ये चार्जर आपके बहुत काम आएगा। ये इतना छोटा है कि इसको कहीं भी कैरी कर सकते हो और इसमें 2200 mAh की बैटरी है जो आपके मोबाइल को इमरजेंसी में चार्ज कर देगा और ये इमरजेंसी के वक्त आपके बहुत काम आएगा। नंबर 2 स्पाईवोल। गाइस इस गैजेट से तुम घर के बाहर होकर भी घर के अंदर की सारी बातें सुन सकते हो। सिंपली इसको दीवार पर लगा दो और फिर तुम घर के अंदर की सारी बातें सुन सकते हो। मतलब दीवार के भी कान होते हैं, ये इस गैजेट पे एकदम फिट बैठ रहा है। नंबर 3 फ्लैशबैक जैकेट। गाइस इस जैकेट को पहनने से ना कोई सीसीटीवी कैमरा आपकी फोटो क्लिक कर सकता है और ना ही कोई मोबाइल। ये स्पेसिफिकली नैनोस्फीयर ग्लास से डिजाइन हुआ है जो आपके कैमरा फ्लैश से रिफ्लेक्ट करता है, जो आपकी फोटो तो क्लिक कर लेगी बट आपका चेहरा नहीं दिखेगा। तो इन तीनों गैजेट में से आपको कौन सा पसंद आया कमेंट करके बताओ।